गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल। आपका स्वागत है हमारे चैनल में। मैं हूं आसान और अब देख रहे हो टेक्निकल आसान कोकने। तो गाइस आज मैं लिटरली बहुत ही नेक्स्ट लेवल वीडियो लेके आया हूं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। होने वाला एक इन्वर्टर बल्ब की अनबॉक्सिंग होने वाली है। तो गाइस इन्वर्टर की किसी ज़रूरत नहीं होती। अगर आपके घर में इन्वर्टर नहीं है तो गाइस इन्वर्टर बल्ब सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। मतलब जैसे इन्वर्टर काम करता है वैसे ही इन्वर्टर बल्ब काम करेगा। मतलब इन्वर्टर से आप जितना मतलब बल्ब से ब्राइट लोगे ये लगाने पे उतना ही ब्राइट आएगा। तो गाइस आपको मतलब इसका यूज हाउ टू यूज आपको सब कुछ बता देता हूँ, इसलिए आपको पूरा वीडियो एंड तक देखना पड़ेगा। तो गाइस सबसे पहले हम इसके हाउ टू यूज के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हमें नॉर्मल बल्ब जैसा इसे हमें लगाना पड़ेगा। कहाँ पे? होल्डर पे लगाना पड़ेगा। जब तक लाइट है वो इसका रेगुलर काम है चालू करेगा, इसका रेगुलर वर्क है स्टार्ट रहेगा इसका। जैसे मतलब लाइट ऑफ हो जाएगी, ऊपर से लाइट चली जाएगी, वैसे ये ऑन हो जाएगा। अगर स्विच ऑफ है, लाइट चली गई और ऑफ है तो गाइस ये बल्ब नहीं चलेगा। जब आपका स्विच ऑन है तभी आपका ये बल्ब ऑन होगा। तो गाइस चलिए बिना किसी देरी के हम हमारे अनबॉक्सिंग को शुरू करते हैं। चैनल अपना सब्सक्राइब करके जाना और बेल आइकन दबाने तक हमारे लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। इंस्टाग्राम फॉलो कर दो, इंस्टाग्राम पर जाकर फॉलो कीजिए। आईडी आप पे आ चुकी होगी और लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो गाइस ये है हमारा आज का इन्वर्टर बल्ब। तो गाइस देखिए 360 डिग्री में देख लीजिए कैसा है बल्ब, जरूर बताना कमेंट में। तो चलिए हम बिना किसी देर के हमारे इसे खोल देते हैं। तो सबसे पहले हम इसके सील को ब्रेक कर देते हैं। सबसे पहले यहाँ पे दो सिंबल से एक स्विच का है और एक बैटरी का है। तो वैसे देख लीजिए यहाँ पे एक स्विच और एक बैटरी का है। ये भी आपको बता दूंगा किस लिए, इसलिए आपको पूरा वीडियो एंड तक देखना पड़ेगा। तो पहले हम इसके पिक्स के बारे में बात करेंगे। तो इसका रेटेड वोल्टेज है 9 वाट का है। रेटेड वोल्टेज के बारे में बात करेंगे तो AC 240V और 50Hz का है। तो गाइस बेस के बारे में बात करेंगे तो B22 बेस होने वाला है। और चार्जिंग टाइम के बारे में बात करेंगे तो और 2-5 आवर्स की चार्जिंग होने वाली है। तो गाइस इसका मतलब बहुत ही अच्छा है। फीचर्स के बारे में बात करेंगे तो एक्स्ट्रा इमरजेंसी यूज में ये तो आता है और एक्स्ट्रा वाइट है, लो पावर कंजम्पशन है और इंस्टेंट स्टार्ट एंड फ्लिकर फ्री है। तो गाइस बहुत ही मतलब एनवायरमेंटल फ्रेंडली है। तो गाइस और कुछ क्या चाहिए आपको, मतलब इसके सब पिक्स है इसके अंदर। तो गाइस चलिए हम इसे आप खोल देते हैं। तो गाइस मैं तो ये खोल दिया था। तो गाइस सबसे पहले हमें इसे क्या आती है प्राइस के बाद क्या है वो आता है। सबसे पहले इसकी प्राइस होने वाली है 505 मतलब 505 रुपये इसकी प्राइस होने वाली। तो गाइस यहाँ पे देख लीजिए, अगर आ रही हो तो यहाँ पे प्राइस देख लीजिए, ये 505 इसकी प्राइस होने वाली। तो गाइस चलिए हम इसे खोल देते हैं। तो गाइस सबसे पहले इसके अंदर क्या आता है, सबसे पहले ये नॉर्मल सा बल्ब आता है, मतलब नॉर्मली बोलेंगे ना इसे, नॉर्मल सा आता है। और इसके अंदर ये तो सेफ्टी के लिए आता है और कुछ और ये भी सेफ्टी के लिए आता है। तो गाइस और इसके बॉक्स में कुछ भी नहीं आता। तो गाइस चलिए अब हम इसके बल्ब के पास जाते हैं। तो गाइस देख लीजिए ठीक से, मतलब नॉर्मल बल्ब जैसा ही है, इसमें कुछ डिफरेंस नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये जरा हाई वेट का है। तो गाइस सबसे पहले इसके बल्ब के ऊपर क्या लिखा है, ये सबसे पहले कौन से ब्रांड का है वो आपको बता देता हूँ। ये ओरेवा का है, बहुत पुराना और बहुत ट्रस्टेड ब्रांड है। तो गाइस और इसके ऊपर यहाँ पे एक ओरेवा की ब्रांडिंग आती है, ये कैच नहीं कर रहा, और ओरियो की ब्रांडिंग के साथ आती है। यहाँ पे ऊपर येलो सा स्टिकर है, उसके ऊपर लिखा होता है आप मतलब एक किस मंथ में बना है और किस ईयर में बना है, ये किसकी खास बात होती है। और कुछ के नहीं, रेगुलर सा है। इसका यूज कैसे होता है आपको बता दिया है। और एक बार बता देता हूँ आपको, मतलब होल्डर में डालना पड़ेगा, नॉर्मल जैसा यूज करना पड़ेगा। जैसे लाइट ऑफ हो जाएगी इसका काम चालू हो जाएगा, इट वर्क्स, ये चालू हो जाएगा। सबसे पहले हमें इसका स्विच ऑन करना पड़ेगा। अगर लाइट चली गई तो भी हमें इसका स्विच ऑन करना पड़ेगा, तो ये मतलब इसका वर्क स्टार्ट कर देगा। तो गाइस और कुछ भी नहीं है इसके, इसलिए ये दो सिंबल्स थे, आपको बता दिया क्यों है। एक स्विच और इसका बैटरी का सिंबल क्यों है आपको बता दिया। अगर लाइट जाने पे आप स्विच ऑन नहीं करते तो बल्ब ऑन नहीं होता। तो गाइस और कुछ नहीं है। इसका वैट के बारे में बात करेंगे तो 9 वाट का होने वाला है। ओरियो LED लाइटिंग की ब्रांडिंग आती है और पावर गॉन ओरियो ऑन तो इसका स्लोगन है। और कुछ भी नहीं आता। रिचार्जेबल LED लैंप है इसके ऊपर लिखा है और कुछ भी नहीं है। तो जिसे हम इमरजेंसी लैंप बोल सकते हैं, इसके बॉक्स पे वही लिखा है इमरजेंसी लैंप। तो गाइस मेरे हिसाब से सेकेंड इन्वर्टर ही होने वाला है, मतलब बहुत ही नेक्स्ट लेवल है। तो गाइस आपके मन में क्या आता है, हम अगर आपको बाय करना हो
तो आप कहाँ से बाय करोगे? सबसे पहले आपको मैं एक लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसके ऊपर सिंपली आपको क्या करना है, उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद सबसे पहले सामने एक कैटलॉग्स करके आएगा ऑप्शन, वहाँ पे मतलब इन्वर्टर बल्ब कैटलॉग आ गया, तो उसके ऊपर क्लिक करके वहाँ से आप बाय नाउ कर सकते हो। और सेकंड स्टेप क्या है, वहाँ पे आप सर्च कर सकते हो इन्वर्टर बल्ब को और वहाँ से जाके आप बाय कर सकते हो। इसका ऐसा डिस्प्ले आना चाहिए, मतलब पिक्स ऐसा आना चाहिए, इन्वर्टर का बल्ब आएगा। और इसकी प्राइस क्या होने वाली है और एक बार बता देता हूँ, इसकी 505 प्राइस होने वाली है, 505 इसकी प्राइस होने वाली है। तो आपको कैसा रहा ये जरूर कमेंट में बताना। तो चैनल सब्सक्राइब करके जाना और बेल आइकन को दबाना ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। इंस्टाग्राम फॉलो करते इंस्टाग्राम पे जाकर फॉलो कीजिए, आईडी आप स्क्रीन पे आ चुकी होगी और लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।